एवरीवन, मेरा नाम है पूजा और मैं हूँ झारखंड जमशेदपुर से। स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस ट्रेन जर्नी में। सुबह के 5 बजे कैब पकड़ के मैं निकल गई रांची जंक्शन के लिए। गाइस मैं अभी तो नहीं बताऊंगी कि मैं रांची से कहाँ के लिए ट्रेन पकड़ रही हूँ। खैर आने वाले नेक्स्ट ब्लॉग में आप सभी को पता चल ही जाएगा। गाइस मुझे बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट हो रही थी बिकॉज मैं फर्स्ट टाइम ट्रेन में बैठने वाली थी। देख रहे हो मैंने अपना आधा जिंदगी बस और ऑटो का चक्कर लगाते लगाते ही काट लिया। लगातार 3-4 घंटा का लंबा सफर काटने के बाद फाइनली हम पहुंचे रांची जंक्शन। थोड़ा भाग दौड़ करने के बाद हमें अपना बोगी भी मिल गया। वैसे तो हम लोग काफी लोग गए थे, मैंने किसी को रिकॉर्ड नहीं करा और ना ही मेरे वीडियो में किसी को आना था। सीट मिलने के बाद सबसे पहले हम लोगों ने 2 काम किया। सबसे पहले सारे लोगों ने अपने सामान को सुरक्षित जगह पे रख दिया एंड गाइस उसके बाद हम सभी का खाने का पिटारा खुला जो करीबन 1 घंटे तक कंटिन्यू चलता रहा, क्योंकि भाई जो है अभी यही है, अदरवाइज हमें खाने के लिए सोचना पड़ेगा। सब लोग मस्त नींद पूरा करके शाम तक उठ गए। हमारे शाम का शुरुआत हुआ गरम गरम चाय और चने खाकर। हमने खाने का ऑर्डर भी दे दिया था और हमारा खाना भी आ चुका था। बाकी खा पी करके फिर से सारे लोग चले गए सोने।